अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब कैसे हो? ठीक हो? खैरियत से हो? अल्लाह पाक खुश रखे सब दोस्तों को। यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करो, लाइक किया करो वीडियो यार। तो ये 1 to 5 हमारे पास आया बनने के लिए। इसकी रिंग पिस्टन वगैरह, टाइमिंग गरारियाँ वगैरह, टैबिट रॉड। तो ये बहुत सारा मसला था इसके अंदर। मोबाइल उठा रहा था ये। तो अभी ये टाइमिंग गरारियाँ जो है ना नहीं डालेंगे, इसके रिंग पिस्टन नहीं डालेंगे, टैबिट वाले रॉड। तो ऐसे करके इसका काफ़ी सामान, क्लच प्लेटें वगैरह, इसकी आगे वाली शाखें भी बनानी है। तो यानी कि माशाल्लाह पूरा बाइक सेट करना है। और दोस्तों, आप सब ठीक हो? खैरियत से हो? अल्लाह पाक खुश रखे आप सब दोस्तों को।